ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله الحمد لله الذي هدانا سواء الطريق وجعلنا التوفيق خير رفيق والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن ذلك لمن الشاهدين والشاكرين معزز سامعین اکرام کچھ گفتگو کرنے سے پہلے سرکار کی مدح فرائی کرتے ہوئے آئیے ہم اور آپ سب سے پہلے رسول کونین تاجدار دارین المزین بکل زین جد الحسن والحسین اللہ کے پیارے ٹوٹے ہوئے دلوں کے سہارے عرش اعظم کی زینت فرش زمین کی عزت محمد مصطفیٰ صاحب دنا فتدلا مالک والفجر والضحا نور على نور ہر دل کا سرور منبع النور قاسم حور و قصور محی فتنہ شرور رحمت رب غفور عالم نزدیک و دور خاتم پیغمبران زینت مکانات جنا صاحب قرآن محبوب رحمان جانی جہانی عالم نور چشمانی آدم مالک کتاب ہر رنگ و بو ہر گل و گلاب یاسین و طہٰ جن کے خطاب آئیے اسی محبوب لاجواب کی عرش نشا میں جھوم جھوم کر ہدیے درود پاک پیش کریں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن جود والکرم و آلہ الکرام صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ جب مجھے فالج کارڈیک ہوا تو لوگوں نے بڑی خوشیاں منائیں کیونکہ ہماری جماعت میں بھی حاسدین بہت ہیں بہت خوشیاں منائیں بولے آپ نہیں کر پا گئی یہ تقریب حرارپور میں بھی خوشیاں منائی گئی بولے اب گیا کام سے لیکن جسے اللہ رکھے اسے چکھے جس کے ساتھ ولیوں کا جس کے سر پر ولیوں کا سایہ ہو اس کو ہم تو وسیلے والے ہیں بن وسیلے والے نہیں ہیں نا اور وسیلہ اہم ہے اور سب سے بڑا وسیلہ ہماری اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور جو کچھ ملا ہے ہمیں انہی کے صدقے سے آج کل تو اونچا نیچا چھوٹا بڑا منجلا سجلا خود کو پہچان نہ سکے کوئی ایسا مذہب دنیا میں نہیں ہے جو اپنے اکابرین کی برائی کرتا ہو جتنے مذہب باطلہ ہیں یہ جملہ اس لیے کہہ رہا ہوں ٹوپی بھی اوڑے داڑھی بھی رکھے کلمہ بھی پڑھ رہا ہے کہیں کلمہ میں تحریف بھی کر رہا ہے بدل رہا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ گزر دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ خلیفۃ اللہ فی المسلم اللہ یہ اپنے درد جوڑ لیا نبی کا کلمہ پڑھتے ہو نا کلمہ میں یہی ہے نا اس سے ہی اسلام کی پونجی ہے ہم سب مسلمان کیا پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور جس کو جو ملا اور جس کو جو ملے گا وہ ہمارے آقا کے طفیل میں ہی ملے گا
ना हम होते ना तुम होते ना ये जमीन होती ना ये आसमान होता ना ये शामियाना होता ना ये फर्श होता ना हम होते ना उमर होते ना अली होते कोई भी नहीं होता। कुछ होता नहीं, कुछ नहीं होता, दुनिया की कोई चीज ना होती। मौला ने दोनों आलम को पैदा किया अपने महबूब की हर खुशी के लिए। मैदान कयामत में हश्र बरपा होगा तभी भी महबूब की खुशी के लिए। हज़रत हसन मियां अलैहि रहमतुल्लाह फरमाते हैं फकत इतना सबब है इनकादे बज़्मे महशर का कि उनकी शान महबूबी दिखाई जाने वाली है। सुभान अल्लाह। सैयदना सरकार आला हज़रत अज़ीमुल बरकत आकई नेमत इसी की मंदरी मंदर कशी करते हुए शायद फरमाती हैं वो जुन थे तो कुछ न था वो जुन हो तो कुछ न हो वो जुन थे तो कुछ न था वो जुन हो तो कुछ न हो और जान है वो जहान की जान है तो जहान है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जो कुछ मिला रसूल के सदके में मिला है। नमाज पढ़ता डट्टा डाले हुए और कलमा भी पढ़ रहा है लेकिन एहसान फरामोश है। उसकी इबादत उसकी रियादत उसके मुंह पर मार दी जाएगी। तू कितने साल तक इबादत करेगा? 10 साल 20 साल 50 साल 100 साल उसके आगे नहीं मिलती नहीं जिंदगी। 60-70 साल भी दिया गुल हो जाता नहीं हो जाता है? लेकिन शैतान ने 6 करोड़ साल तक इबादत की। इतना बड़ा साजिद इतना बड़ा आबिद इतना बड़ा मुत्तकी और परहेजगार मुल्मुल मलकूत फरिश्तों को सबक देने वाला जन्नत से निकाल करके बाहर फेंक दिया गया लानत का तौक डाल दिया गया हैं? और ये अपने ढट्टे पर नाज कर रहा है। ऐसी को बेदिल रहमतुल्लाह ताला ने निशात फरमाया बे इश्क इबादत की जिसने वो मुंह पे उसी के मारी गई। बेशक अरे बे इश्क इबादत की जिसने वो मुंह पे उसी के मारी गई इबलीस ने रूखे सजदों का अल्लाह से क्या इनाम लिया। कुछ काम नहीं आएगा या छोटा नीचा ऊंचा करता रहे बाप के फाल्ट पकड़े पड़ाए हैं बेटी की गलतियां बाप को गालियां अपने बाप को गाली नहीं देगा खुद करने के बाद सुबह खेले शराब पिए हैं बेनमाजी है मक्कार है परहेजगार है आयतदार है तो अपने ऐबों की किसी अपने बाप को गाली क्यों नहीं देता है? बाप को गालियां दे रहा है शर्म नहीं आती? तमाम मोमिनीन के मामू हैं। जिंदा आ गया कि बक्ते बहरहाल अल्लाह महफूज रखे। जो मिला सरकार के सदके में मिला है? सरकार दुनिया में तशरीफ न लाते तो कुछ भी ना होता। अल्लाह तबारक व तआला ने नबी और रसूल दुनिया में आते रहे हिदायत का पैगाम लाते रहे हिदायत करते रहे लेकिन मुसलमानों एक दौर वो आया कि 650 बरस का अरसा ऐसा गुजरा जिसमें खुदा बंदे कुद्दूस की जाने से कोई नबी और रसूल हादी और रहबर बन करके नहीं आया। आसमानी मखलूक मुंतजर थी जमीनी मखलूक को इंतजार था हर चार जानिब कुफ्र और शिर्क की घनघोर घटा छाई हुई थी कायनात की हर शय अपने अपने मरकज पर परेशान थी सबने एक बार की मिलकर के दुआ मांगी जला लो कुद्दूसियत वाले परवरदिगार अब तो किसी ऐसे हादी अकबर और रहबर आजम को इस दुनिया पर मबूस फरमा दे जिसकी इस्लाह हो तबलीग से
बादे बहारी खिजा रसीदा चमन को नया कैफ व सुरूर अता फरमा दे। अल्लाह की कायनात ने पूरी कायनात की आरजू को सुना, पूरी कायनात की तमन्ना को सुना, पूरी कायनात की इल्तिजा को सुना और अपने महबूब को इस दुनिया में भेज दिया। आने वाला रसूल कैसा रसूल है, जो रसूल रसूला है, ताजदार अंबिया है, जिसके बाई से तखलीक कायनात है। उसकी मदह सराई तुम क्या कर पाओगे, उसकी नात तुम क्या पढ़ पाओगे, उसकी तारीफ तुम क्या कर पाओगे। पूरा कुरान नात नजर आता है, पूरा कुरान मदह सराई करता हुआ नजर आता है। आओ हम कुरान से पूछते हैं, ए साहिब ए कुरान, तू साहिब कुरान को बता मेरे नबी की शान क्या है, मेरे नबी की अजमत क्या है, मेरे नबी की बुलंदी क्या है, मेरे नबी का वकार क्या है। तो कुरान इस सूरत से खुतबा पढ़ता है, जिसके सर पर वरा फाना लका जिक्र का सेहरा, जिसकी कमर में वला सौफा यहूदी का रब्बू का फतरवा का पटका, जिसकी जबान कुन की कुंजी, जिसकी हर बात वही खुदाबंदी, फौहैला अब्दिही माओहा में जिसके खुसूसी कलाम का राज, जिसका मकामी असली अब कसैन औ अदना, जिसकी हकीकत असलिया लकद रायना आयती ही रब्बी हिल कुबरा, जिसके चश्माने करम की शान मा दगल बसर व मा तगा, जिसके दस्ते मुबारक का रुतबा व मा रमैता इद रमैता वलकिन अल्लाह रमा, जिसके सफर की शान सुभान अल्लज़ी असरा, जिसके घर को हरम कहा जाए, जिसके दर के दरबान हजरत सैयदना हजरत सैयदना जिब्रील अमीन, जिसके एक पामाले कदम का नाम अर्श आजम, कसम खुदा की अगर उस रसूल ने सूरज को लौटाना चाहा तो अंगुश्ते पाक को उठा दिया, चांद को चीरना चाहा तो भू कभी इसकी चोटी पर चढ़कर उंगलिये पाक की हरकत फरमा दी, 1400 सहाबा को खाना खिलाना चाहा तो हजरत सैयदना जाबिर रदियल्लाहु तआला अन्हु की हांडी में लोहा दहन डाल दिया। वो रसूल जिसका लोहा दहन खारी कुएं में पड़ जाए तो पानी को मीठा कर दे। हजरत सैयदना अली करम अल्लाह वजहुल करीम की दुखते ही आंख में लग जाए तो कोहलुल जवाहर का काम दे। हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर के पैर में लग जाए तो टूटी हुई हड्डी को जोड़ दे, सांप के जहर को दूर फरमा दे। ऐसा अदीबुल मिसाल रसूल आया, ऐसा बेमिसलो बेमिसाल रसूल आया, इसी अक्कासी बरेली की सरजमीन पर सैयदना सरकार आला हजरत अदीमुल बरकत अकाई नेमत दरियाई रहमत मुजद्दिद दीनो मिल्लत आते कुफ्र दलालत महिय बिदत इमाम अहले सुन्नत रफीउ दरजा शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हुज्जतुल्लाह फिल अर्दीन सैयदना शेख इमाम अहमद रदा खान फाजिल बरेलवी रजी अल्लाह तआला अन्हु करते हैं तो बरेली की सरजमीन से पुकार उठते हैं, सबसे आला ओ आला हमारा नबी, सबसे बाला ओ बाला हमारा नबी, कर्न बदली रसूलों की होती रही, सारे अच्छों से अच्छा समझिए जिसे है उस अच्छे से अच्छा हमारा नबी, सारे ऊंचों में ऊंचा समझिए जिसे है उस ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी। कौन देता है देने को ऊंचा, ये देने वाला है सच्चा हमारा नबी। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्ने गौसुल बरा, फैजाने औलिया इकराम, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। ऐसा बेमिसाल रसूल आया लेकिन उसके भी पीछे है कोई कह रहा हमारे जैसे कोई किसी को बड़ा बता रहा है। कुरान तुम्हारे नबी पे नाज़िल हुआ है किसी गैर पे? कुछ कहते हैं चुरा के ले गए जिब्रील अमीन, औज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बा। फरिश्ता मासूम होता है बेशक, फरिश्ता मासूम, और मासूम किसे कहते हैं? जिसने ना कभी गुनाह किया हो ना कर सकता हो। बेशक लोग बच्चे को मासूम कह देते हैं मजादी एतबार से, लेकिन कहना नहीं चाहिए। बच्चा अगरचे अभी गुनाह नहीं कर रहा है लेकिन आगे गुनाह करेगा, इसलिए वो मासूम नहीं है। मासूम वो होता है जिसने कभी ना गुनाह किया है ना कर सकता है, और फरिश्ता मासूम होता है जो रब का हुक्म होता है उसी पर काम करता है, उसके अलावा फरिश्ते कुछ नहीं करते। और सैयदुल मलाइका
हजरत सैयदना जिब्रील अमी अलैहिस्सलाम की शान तो बहुत अरफ़ो आला, बहुत बुलंदो बाला है। मामूली फरिश्ते, आम फरिश्ते नहीं है वो, रसूलुल मलाइका हैं, सैयदुल मलाइका हैं। वो फरिश्ते जो सरकार की तो अंबिया इकराम की बारगाह नाद में वही लेकर के आते थे, जो कुरान लेकर के आए हैं सरकार की बारगाह में, उन्हें तुम चोर ठहरा दो, तुम्हें शर्म नहीं आती? वो फरिश्ता अल्लाह के यहाँ क्या जवाब दोगे? रब पूछेगा, मैंने इन्हें मासूम बनाया था, मैंने फरिश्तों का मैंने फरिश्तों में मुमताज बनाया था। तू गंदे ज़हन के इंसान, उनकी बुराई कर रहा था, चोर ठहरा रहा था। हम जिसको काम दे वो हमारी चोरी करे। कुरान हमने नाज़िल किया है, कुरान हमने दिया है, अपने रसूल पर नाज़िल किया है। तू बता, तू कौन, तू क्या जानता है? कसम खुदा की कोई जवाब नहीं होगा। तुम कहोगे अधूरा कुरान है, हम हिफ्ज नहीं करते, बाद में कुरान पढ़ेंगे जब पूरा कुरान हो जाएगा। ख्याल करते रहो तो मां जहन्नम रसीद हो जाओगे, तुम्हें कुछ नहीं मिल सकता है। अल्लाह ने पूरा कुरान अपने हबीब पर नाज़िल फरमा दिया, इसमें कोई तरमीम नहीं कर सकता है, इसमें कोई रद्दो बदल नहीं कर सकता है, इसमें एक नुक्ता की भी ज़ेरो ज़बर को भी रद्दो बदल नहीं कर सकता है। और जो बदलेगा वो मिट जाएगा, वो मर जाएगा, लेकिन कुरान हमेशा जिंदा है, हमेशा जिंदा रहेगा। यही नहीं, कुरान तो हश्र में भी तुम्हारा जामिन है, कुरान तो जन्नत तक तुम्हारे साथ है, कुरान हर जगह तुम्हारे साथ है। तुम मिट जाओगे, लेकिन उसका आलम तो ये है, मिट गए मिटते हैं, मिट जाएंगे आधा तेरे, ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा। सुभान अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, सुभान अल्लाह। तुम कहते हो कि कुरान अधूरा है, नबी को नहीं मानते, नवासे को मानते हो, अपनी क्यों नहीं मानते यार? यहीं पर उल्टी गंगा कैसे बह रही थी? अपनी धन दौलत भी तो दे दो अपनी लड़की को, था क्यों बाल उसको वारिस नहीं बनाते? नवासी बुला के वारिस बना लो अपने घर का। बेशक, ये तो सरकार की अता है, ये तो हिकमती अमली थी रब की, कि अल्लाह ने खत्म नबूवत का ताज सरकार के सरे अनवर पर रखा है। अब कोई नबी नहीं आना है, अगर बेटा होता तो वरासत में नबुवत मिलती, इसका मतलब आगे नबी का सिलसिला ले जाना। रब को यह मंजूर नहीं, हमने खातिमे पैगंबरा बना करके भेजा है, हमने इस खातिमे नबुवत का ताज तुम्हें दे दिया है। अब कोई नबी नहीं आ सकता है, रहबर तो आते रहेंगे लेकिन नबी कोई नहीं आएगा। आप आखिरी नबी बन करके आए हो, ये किताब की आखिर है, इसको कोई न मिटा सकता है, न कोई मिटाने वाला होगा, इसका एक जेरो जबर को एक शब्द मत को नहीं बिगाड़ सकता है। तो नबी को आखिरी बना दिया था, नबी को इसलिए जो उनकी असली औलादे थी उनका विसाल हो जाता है, उनकी जगह हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन को तो दी जाती है, क्योंकि वरासत विरासत उन्हें दे दी जाती है लड़की की बुनियाद पर। लेकिन नबुव्वत रही, शहादत मिलेगी, विलायत मिलेगी, करामत मिलेगी, सआदत मिलेगी, हर दर्जा मिलेगा, लेकिन नबुव्वत नहीं मिल सकती है। नबुव्वत तो खत्म हो गई मेरे और आपके आका जनाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बेशक, सुभान अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। लेकिन नहीं, अकल के अंधों की समझ में नहीं आता यार, बेशक क्या कह रहे क्या नहीं कह रहे। अकल से तो सोचो, हम किसकी बुराई कर रहे हैं, हम किसके पीछे पड़े हुए हैं? ईमान तबो बर्बाद हो जाएगा। इस्लाम ऐसे नहीं मिला, जब फारूक के आदम मुसलमान होते तो फारूक इस्लाम हुआ नहीं। अली तो, अली का जमाना तो बहुत बाद में है, बचपना है। अरे यार, खिताब दे दिया बूतराब का, उल्टी उल्टी तफसीरें करने लगे, और कैसी तस्वीर तफसीरें, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। बोले देखो मौला अली बू तुराब हैं, मिट्टी के बाप हैं, और तमाम भी अकराम मिट्टी से बने, और जब वो बाप है तो सबके बाप। माज़ अल्लाह रब्बिल आलमीन,
कोई वली किसी नबी के मर्तबे को नहीं पहुंच सकता। यहाँ सब पहुंचाए पर इतनी भी अपने नियम कर जा रहे, कहां जा रहे, कौन से रास्ते पे जा रहे, अल्लाह देने वाला है जी, अपने आप से बढ़ाए चले जा रहे, तुम बढ़ा लोगे, मेरे तुम्हारे बस की बात है, बढ़ाओगे रास्ते में डूब जाओगे, मर जाओगे, पहुंच नहीं सकते हो। इस्लाम सहाबा ने फैलाया है, बड़ी मेहनतों से, बड़ी काबिशों से अपना खून देकर शजरे इस्लाम को सींचा है, अपनी गर्दनें कटाकर जंगो जदाल करके बड़ी मेहनतों से इस्लाम के पौधे को सरसब्ज शादाब किया। एक दौर आया था जब शजरे इस्लाम को काटने की कोशिश की गई थी, तो सजाया तो किसी ने, बनाया तो किसी ने, लेकिन बिगाड़ने की बात आई थी तो हुसैन ने उसे बचा लिया। सुभान अल्लाह, बताया हुसैन है। अब ये नहीं कि तुम कलमा ही पढ़ने लगो, हैं? कलमा तो हमारी सरकार का है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सजदा करो रब के लिए, टिकली पे नहीं, नहीं चलेगा, हाथ की हथेली पे नहीं। क्या अकीदा दे रहे हो इससे, क्या अकीदा मिल रहा है इससे, खुल के लाओ सामने। जमीन क्यों सजदा, पूरी दुनिया सजदा करती है, हर नबी और रसूल ने जमीन पे सजदा किया, सहाबा ने जमीन पे सजदा किया। मेरा हुसैन करबला के मैदान में कौन सा पत्ता लेकर के आए थे जिस पे सजदा कर रहे थे, कौन सी टिकली लेकर के आए थे जिस पे सजदा कर रहे थे। हुसैन तो तलवारों के छाए में थे, चारों तरफ से तलवारें थी, आपके सरे अनवर पर तलवार थी, सीने पर जल्लाद था, उस वक्त न टिकली आई थी, न कोई पत्थर आया था, न कोई पत्ता आया था, न अपनी आस्तीन को रखा था। कसम खुदा की वो सजदा ऐसा नयाब सजदा था, उस सजदे की अजमत को कोई नहीं पहुंचा सकता है। अली शेरे खुदा तेरी हिम्मत पर, अली शेरे खुदा को नाज है, तेरी हिम्मत पर अली शेरे खुदा को नाज है। सजदे तो सबने किए पर तेरा नया अंदाज है, तुमने वो सजदा किया जिस सजदे पर खुदा को नाज है। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, शहीदाने करबला, फैजाने औलिया इकराम, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। क्या दर्श दे रहे हो, क्या सबक दे रहे हो यार, हमारी समझ में नहीं आता। सब जमीन पे सजदा करते हैं और आखिरी सजदा कसम खुदा की वो तो फातिमा तो जहरा से पूछो, कुछ याद आ जाता है तो कह देता हूँ, वरना करबला बयान करने के लिए सीना फट जाएगा, फट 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 फट। 10 दिन याद नहीं होती है, हुसैन की याद हर पल आती है। नमाजी जब नमाज पढ़ता है तो जब तक कि हुसैन पर सलाम पेश न कर दे नमाज हो नहीं सकती है। 10 दिन तुमने कर लिया तो याद कर लिया, सबसे बड़ा हुसैन को, आले हुसैन को याद करने वाला नमाजी होता है। बेशक बेशक, अल्लाह ने ऐसी जगह जिक्र रखा है कि नहीं मिट सकता, मिटाने वाला मिट जाएगा, खत्म हो जाएगा। ऐसी जगह पर हुसैन का जिक्र रखा है तो हम कहते हो हुसैन का जिक्र मिटाने में लगे है, तुम मिटा सकते हो लेकिन कसम खुदा की रब ने ऐसी जगह हुसैन के जिक्र को रख दिया है कि दुनिया चाहे और दुनिया एक तरफ हो जाए, हुसैन का जिक्र मिट जाए यह हरगिज नहीं हो सकता है। दुनिया मिट जाएगी, हुसैन का जिक्र बाकी रहेगा, दुनिया फना हो जाएगी लेकिन हुसैन का जिक्र बाकी रहेगा। सुभान अल्लाह, जिंदाबाद। पे सजदा करके यार तुम हमें क्या मैसेज दे रहे हो, हम तफसील में नहीं जाना चाहते। ऐसे में बड़ा दुख होता है, तुम सुन्नी हो मुसलमान हो, वाकई में तुम हमारी कौम की इफराद हो,
इसलिए हमें दर्द लगता है, दुख लगता है। जहन्नम का रास्ता मत इख्तियार करो, जन्नत का रास्ता इख्तियार करो। सीधे तौर पर सामने आ जाओ, अल्लाह वालों के दीवाने बन जाओ, तमाम सुहाबा के मतवाले और चाहने वाले बन जाओ, इमाम हुसैन के चाहने वाले बन जाओ। हम सुन्नी मुसलमान हैं, हम किसी की बुराई करते हैं? हमारे यहाँ बुराई रवाई नहीं, हम बुराई उसकी करते हैं जो हमारे बुजुर्गों का दुश्मन। बेशक हम नहीं बुराई करते, ना हमारी ऊंच नीच है, कोई कुछ नहीं है, कोई ऊंच नीच नहीं है। कोई गौसे आदम को छोटा कह रहा है, कोई शाह मदार को बड़ा कह रहा है। तेरे पास नाप है, नपना है, कौन सा है वो तला तोल है, कुछ तराजू है? वलीरा वली मीशनासत वली को वली पहचानता है। बार जो भी करने वाला, सुई थामने वाला, अल्लाह वाले के दर्जे को तोल रहा है, कैसे तोल सकता है? नहीं तोल सकता। अरे अल्फाज में ही देख लेना, अगर तोलना है वो बड़े पीर साहब सब कहते हो, नहीं कहते हो? जी बिल्कुल। दूसरे किसी को क्यों नहीं कहते बड़े पीर साहब? अरे यार तुम अपनी जबान में कहते हो बड़े पीर साहब। बड़े पीर साहब का मतलब क्या? और कोई दूसरा बड़ा पीर साहब क्यों? ख्वाजा साहब को क्यों नहीं कहा गया? साबरी पाक को क्यों नहीं कहा गया? मखदूम पाक को क्यों नहीं कहा गया? आला हजरत को क्यों नहीं कहा गया? हजरत समनान को क्यों नहीं कहा गया? हजरत शाह मदार को क्यों नहीं कहा गया? इलाहुल हक पांडवी को क्यों नहीं कहा गया? गौसे आजम को कह रहे हो बड़े पीर साहब, जब तुम्हारी जबानों पर रट्टा लगा हुआ है, रब ने तुम्हें ऐसा वो पैगंबर दे दिया है कि तुम इसको नहीं घटा सकते हो, जब भी नाम लोगे तो बड़े पीर साहब की फातिहा। छोटों को बड़ा क्यों बना पड़े यार? किस लिए बना रहे? गौसे आजम तो सरदारी हम औलिया हैं। जैसे तमाम नबियों में मेरे आका जनाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरदारी अंबिया है, ऐसी वलायत में सबके सरदार गौसे आजम। और एक मुसीबत सुनियो, मैं कहां कहां यार याद आती है बात के, बहरहाल तकरीर नहीं कर रहा, समझाने की नहीं, तकरीर का मूड ही अलग हो जाता है। बोले यार मौलाना लोगों की लाइन अलग है, वलियों की लाइन अलग है, इसे मालूम? एक मौलाना जो है वो मजदूर है और वली जो है वो कारीगर। अपने दिमाग में ठान लिया, जाहिल को वलायत नहीं मिलती। वलायत के लिए आली होना शर्त है, चाहे इल्मे जाहिरी हो चाहे इल्मे बातिनी हो। तूने पी किताबों से, हमने पी निगाहों से, फर्क है सिर्फ इतना, वाइस तेरे मेरे पीने। और गौसे आदम ने तो ये फैसला कर दिया, गौसे आदम ने ये फैसला कर दिया। ग्यारहवीं मराई अपने आका की मशहूर इतनी हुई कि गौसे आदम के नाम से मौसम हो गई। हो गई नहीं? हो गई। गौसे आदम कहां पैदा हुए? बार बार मैं तुम्हें बताता हूं, मुल्क ईरान में एक सूबा है जिसका नाम गैलान है, एक शहर भी है जीरा। गैलान में एक कस्बा है नीफ या दनीफ, वहां पैदा हुए। यहां पैदा हुए किस चीज की जरूरत थी यार? अम्मा वली कामिल है, इबादत गुजार, परहेजगार, हाफिजा, जब तो पेट के अंदर 18 पारे कर लिए। बेशक वालिद वली कामिल, नाना वली कामिल, निगाहों से पिया, सीनों सीने से पी, हर सर से पिला दिया। लेकिन गौसे आजम जानती हैं, गौसे आजम की करामत है ये कि एक दौर वो आएगा कि लोग कहेंगे कि वलायत का रास्ता और है और मौलवी का रास्ता और है, लिहाजा नीफ से कहां चले? बगदाद। 450 किलोमीटर का रास्ता, वो भी कायद मोटरसाइकिल ना थी, मोटरसाइकिल थी उस टाइम पे, हवाई जहाज ना था, ट्रेन ना थी, साइकिल ना थी,
पैदल चलना था, जंगल था, जानवरों से भरा हुआ था, शेर भी थे, लेकिन अल्लाह वाला डरता नहीं है। बचपना का आलम है, तुमने सुना होगा डाकुओं ने रास्ते में घेर लिया, ऐ गौसी आजम नीफ से तुम बगदाद की जानिब क्यों जा रहे हो, क्या वजह है? तुम्हारे पास सब कुछ मौजूद है, माँ ने तुम्हें अपने सीने से पिला दिया, बाप ने निगाहों से पिला दिया, उंगली पकड़ करके नाना ने पिला दिया, हर सूरत से तुम मुसय्यन हो, मादर वली हो, पैदा हुए तो वली हो, लेकिन वजह क्या है कि तुम दनीफ का वहां से वहां जा रहे हो? मालूम ये हुआ, पता ये चला, गौसे आजम जानता है तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत उलमाए इकराम नारे तकबीर नारे रिसालत दरूद पाक पढ़िए, اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم صلاه والسلام عليك يا رسول الله। गौसे आजम को मालूम है कि आने वाले दौर में लोग ताना और तंज देंगे, 450 किलोमीटर का सफर इल्म हासिल करने के लिए किया बगदाद में, हैं तब इल्म हासिल किया, क्या जरूरत थी? बदगति विलायत का रास्ता अलग, मौलवी का रास्ता मैं क्यों पढूं? सब कुछ तो मैंने पढ़ लिया, सब कुछ तो मिला हुआ है। आज बड़ा बड़ा लटूरा पीर पड़ा हुआ कह दे तो कहते हैं, दिन भर ठूंसता है, दिन भर खाता है, रबड़ की थैलियां भरने में नहीं आती है, आई दो और लोग कहते हैं हमारे पीर ने आज 8 दिन से नहीं खाया, बगैर मुजाहिदात के वलायत नहीं मिलती, बगैर मुजाहिदात के वलायत नहीं मिलती, सब कुछ है, लेकिन गौसे आजम एक एक महीना तक खाना नहीं खाते, तीन तीन महीना तक खाना नहीं खाते, जंगलों में फिर रहे हैं, सहराओं में फिर रहे हैं, भूख प्यास की परवाह नहीं है, मुजाहिदात पर मुजाहिदात कर रहे हैं, उस्तादों के सामने जानुए अदब तय कर रहे हैं, वजह क्या है? गौसे आजम तुम्हारे सर पर तो गौसियते उज़्मा का ताज रखा हुआ है, तुम तो ऐसे वली हो जब तुम्हारे नाना मेराज को जाती है तो तुम्हारी रूह को सामने लाया जाता है और तुम्हारे कांधे पर पैर रख करके बुराक पर सवार होते हैं, यही मर्तबा बहुत अफजल वाला है, यही बहुत बुलंदो बाला है, यही बुलंदियत को जाहिर करता है, यही अजमत को जाहिर करता है, लेकिन नहीं नहीं सैयदना सरकार गौसे आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु भूखे रह रहे हैं, रियादत कर रहे हैं, मुसलमानों ऐसे ही वलायत दुनिया को बताया जा रहा है, वलायत की मंजिल बड़ी कठिन है, इसको तय करना हर एक की बात नहीं, हर के बस की बात नहीं है, आसान नहीं है, वलायत बड़ी मुश्किल से मिलती है, मुजाहिदात से मिलती है, कसम खुदा की वलियों का शहंशाह, वलियों का शहंशाह, वलियों का दूल्हा ऐ सूरत से जंगल में फिर रहा है, अजमत की बात कर रहे हो, सैयदना सरकार आला हजरत अजमल बरकात बरेली से पुकार उठते हैं, पुकारते हैं, वाह क्या मर्तबा ऐ गौस है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा, सर भला क्या कोई जाने कि है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवार, सुभान अल्लाह जिंदाबाद। कभी कभी मुझे बड़ा अफसोस होता है, इस फालिज ने सिर्फ इतना ही मेरे साथ में वो किया है, बोलते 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 कहीं पर मुझे जुमला का साहब सख्त मालूम होता है, उसके ये आसान जुमला तलाश करता हूँ, लेकिन बेफजली तारा पूरी रात बोलूं, ये बगैर गौस का फैजान है, मेरे पीर मुर्शिद का करम है, ये पूरी पूरे मुहर्रम में पूरी रात तीन तीन घंटे तकरीर करता हूँ, और अपनी जवानी की बात अपने बचपने की बात कहूँ तो इसी हर हर पुर में एक एक रात में नौ नौ तकरीरें की मैंने। सुभान अल्लाह। एक दौर वो था जब मैं इनकी तरह था, पूरी रात इस हररपुर में तकरीरें, कहा उस मोहल्ले में जाकर सुबह और फजर की नमाज अजान, तो ये तो रब ने मलका दिया है, कोई नहीं घटा सकता, इस सब चीज की तो रब की अता है, सरकार जिसको नवाज दे,
गुरूर नहीं होना चाहिए, घमंड नहीं होना चाहिए, तमकनत नहीं होनी चाहिए। गुरूर अगर जर्रा बराबर भी है तब इल्म गया, बेकार तबाह बर्बाद है। इतना बड़ा अल्लामा चला गया, शैतान लईन मर्दूद सब कहते हैं, कहते नहीं कहते तुम उसके हमनवा क्यों बन रहे हो, उसके साथी क्यों बन रहे हो, ये बुराइयां करके। अल्लाह वालों की बुराइयां छोड़ दो, अल्लाह वालों की तारीफ तौसीफ करो, उनका बहुत बड़ा एहसान है हम पे, है नहीं है? कोई आला हजरत के लिए बड़ा हुआ, आला हजरत क्यों कह रहे हैं, तू क्यों कह रहा? अल्लाह ने मजबूर कर दिया, क्या कहेगा? आला हजरत को आला हजरत मत कहो, तूने तो पहले ही कह दिया। क्या रब ने दिमाग को बांध दिया, आला हजरत को आला हजरत मत को कह, तो खुद रहा है हमसे कह रहा है मत को। हमने आला ये जुमला तुम्हारे से पाक ने कहा, हमसे कहो जाए तुमने आला हजरत क्यों कह दिया। हम तो किसी वली की जरा बराबर भी अगर बू आती है तो उस जगह बैठना गवारा नहीं करते, हैं? क्योंकि हमारे लिए यही जरिया है। कुरान क्या ऐलान कर रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक्कुल्लाह वबतगू इलैहिल वसीला, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और वसीला तलाश करो। तो हमारे पास वसीले बहुत हैं, अल्लाह तबारक व तआला हमें बहुत बड़ा दिए, अल्लाह तबारक व तआला खुद रखे इन तमाम चीजों से, अपने दिमाग को सवार सही मानो मुसलमान बन जाओ। टनाटन अभी जिंदगी बाकी है, मुसलमान गुमराह होता चला जा रहा, हद है, दायरा है, उस दायरे तक मानो, उसके आगे नहीं। आगे मानोगे तो मर जाओगे, पीछे हटोगे तो मर जाओगे, घटाओगे जो अल्लाह ने दिया है उसको उतना ही रखो। जो लोग कह रहे हैं तुम नहीं कहते हो अल्लाह वाले, उनकी जबानों पर तो खुद ब खुद जाहिर है, रट लग जाती है। अल्लाह जो दर्जा देता है देता नहीं देता। बहरहाल एक बन के रहो, नेक बन के रहो, अच्छे बन के रहो, बुराइयों को सीने से निकाल दो, कदूरतों को सीने से निकाल दो, मोहब्बत अपने दिलों के अंदर भर लो, और अगर मोहब्बत से पेश आओगे तो आबाद रहोगे, शाद रहोगे, कभी बर्बाद नहीं होगे। यही वजह है हमारे दिलों के अंदर निफाक पैदा हो गए, कदूरतें पैदा हो गई, बुराइयां पैदा हो गई। दिल को मोहब्बत रसूल का मदीना बनाओ और तमाम बुग्जों से दिल को खाली कर दो। अगर बुग्ज होना चाहिए, ये जब होना चाहिए कि अल्लाह को उसका रसूल का दुश्मन है तो हमारा भी दुश्मन है, अली का दुश्मन है तो हमारा दुश्मन है, फातिमा का दुश्मन है तो हमारा दुश्मन है, हसन का दुश्मन है तो हमारा दुश्मन है, हुसैन का दुश्मन है तो हमारा दुश्मन है, गौसी आजम का दुश्मन है तो हमारा दुश्मन है, ख्वाजा का दुश्मन है तो हमारा दुश्मन है, साबिर का दुश्मन है तो हमारा दुश्मन है। कैसे भी अल्लाह वाले से बहुत रखता है वो बागी है, हमारा नहीं है। हम उससे दोस्ती नहीं रखते, हम उससे मेलो मिलाप नहीं रखते, हम उससे मिलना नहीं चाहते है। मोहब्बतन समझा तो सकते है लेकिन उसके रास्ते पे नहीं चल सकते है। मुसलमानों अपने दिल को मोहब्बत रसूल का आईना बना लो, तुम अपने दिल को साफ कर लो, अल्लाह वालों की बुराइयों को अपने दिलों से दिमाग से निकाल दो, वरना दुनिया भी तबाह हो जाएगी और आखिरत भी तबाह हो जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अक्ल सलीम अता फरमाए। मेरे कहने में कहीं पर कस्तन या सहबन या लफ्जन कोई गलती हो गई हो, मौला की बारगाह में अरीदा है, उसे माफ फरमाए और आप लोगों के लिए जरिए निजात और बाई से हिदायत बनाए। वो मा अलैना इल्लल बरा।